हेलो व्यूअर्स, ये है मेरे ऑर्किड के प्लांट। आप लोग देखिए। और एक चीज़ बताना चाहता हूँ व्यूअर्स, ये मेरा एक ऑर्किड का है और यहाँ पे ना व्यूअर्स शायद एक स्पाइक आने वाला है, फ्लावर स्टिक आने वाला है यहाँ पे। तो जब आएगा, फूल खिलेगा, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। और देखिए यहाँ का एंगल कितना सुंदर लग रहा है ये ऑर्किड का प्लांट। पर हाँ, मेरा ये गमला छोटा हो जा रहा है। अगर बड़ा गमला मिलता तो शायद ये अच्छे से ग्रो कर पाता। देखिए यहाँ पे व्यूअर्स पर्पल कलर का ऑर्किड खिलता है, जो एक कॉमन ऑर्किड है जो आप ज़्यादा देखे रहोगे ऑर्किड पे, वही फ्लावर यहाँ पे खिलता है ये मेरे प्लांट पे। और यहाँ पे भी मेरे दो ऑर्किड है पर इनका कलर अलग है।